أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. تمام کی تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں، میرا آپ کا، اس پوری کائنات کا تنے تنہا خالق مالک رازق، آسمانوں کو بنا ستونوں کے قائم کرنے والا، اس زمین کو بچھانے والا، پہاڑوں کو گاڑنے والا، آسمانوں سے بارشوں کو نازل فرمانے والا، اس زمین سے انسان کو رزق عطا فرمانے والا، وہی اکیلا ہے جو دن کو رات میں بدلتا ہے، رات کو دن میں بدلتا ہے. ساری کی ساری کائنات اس کے سامنے جھکی ہوئی ہے، اس کی تابعدار ہے. کل لہ قانتون، یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض. زمین و آسمان کی ہر چیز اس اللہ کی حمد و ثنا کے اندر مصروف ہے، اس کی تابعداری کے اندر مصروف ہے. وللہ خزائن السماوات والارض، زمین و آسمان کے سارے خزانوں کا وہ اکیلا مالک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. وللہ جنود السماوات والارض، زمین و آسمان کے سارے لشکر اس اکیلے اللہ کے ہیں. وہ جو چاہتا ہے وہ ہو کر رہتا ہے، جو وہ نہ چاہے ساری کائنات مل کر بھی وہ نہیں کر سکتی. ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک وہ ہر چیز پر قادر. درود و سلام ہو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر، کہ آپ ہمیں اللہ سے متعارف کروانے والے ہیں. انسانیت نہ جانے کس کس کی پوجا میں، عبادت میں مصروف تھی، کس کس خدا کو سجدے کر رہی تھی، کس کس سے اپنے دل کی امیدیں لگائے ہوئے تھی، اعتماد، بھروسہ، محبت، یقین، خشیت، پکار، ندا، سجدہ اور عبادات کو غیر اللہ کے لیے بجا لا رہی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کو اللہ سے متعارف کروایا، انہیں بتایا کہ لوگو، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تملک العرب والعجم. تم لا الہ الا اللہ کا اقرار کرو، اس بات کا اعلان کرو، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، تم فلاح پا جاؤ گے. یہ آپ نے دعوت دی، اور یہ دعوت دیتے دیتے اس دنیا سے چلے گئے، اور اللہ کے پیغام کو انسانیت تک پہنچا دیا، اور ایک ایسی جماعت کو پیچھے چھوڑ کر گئے جو اللہ کو جاننے والی تھی، اس پر ایمان رکھنے والی تھی، اس کے راستے میں جہاد کرنے والی تھی، اس کے لیے قربانیاں دینے والی تھی. صحابہ کی اس جماعت نے اللہ کے پیغام کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچایا. میرے بھائیوں، جو آیات آپ کے سامنے پڑی، ان آیات میں اللہ رب العزت قیامت کے دن کا ایک منظر بیان کرتا ہے، وہ لمحہ کہ جب ساری کی ساری انسانیت اللہ کے سامنے کھڑی ہوگی،
और अल्लाह को अपनी ज़िंदगी के हर हर अमल का हिसाब व किताब दे रही होगी। वो लम्हे होंगे जिनमें अल्लाह ने ऐसे ऐसे मनाजिर बयान किए कि अगर हमारा ईमान हकीकत में ईमान बन जाए तो हमारे लिए दुनिया की परेशानियाँ, दुनिया की खुशियाँ और गम कोई माना ना रखे, और हमारी कोशिश, हमारी जद्दोजहद का मंजर का महवर वो आखरत बन जाए। अल्लाह ने फरमाया एक ऐसा वक्त आएगा जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को मोमिनीन सजदे में गिर पड़ेंगे, मोमिन अल्लाह को सजदा करेंगे, और उस वक़्त जो दुनिया में अल्लाह को सजदा नहीं करते थे वो सजदा ना कर पाएंगे, और जो अपने दिल में निफाक को छुपाए हुए थे और सजदे करते रहे मगर दिल में अल्लाह पर की मोहब्बत, अल्लाह पर ईमान न था, उनके भी उनकी कमरों को तख्ता बना दिया जाएगा, वो सजदे न कर पाएंगे। وَعَنَتِ الْوُجُوهُ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ उस दिन चेहरे हय्यो क़य्यूम के सामने झुक जाएंगे। وَخَابَ مَنْ حَمَلَ ظُلْمًا उस दिन वो नाकाम हुआ जिसने जुल्म किया, तो दुनिया की ज़िंदगी से जुल्म को साथ लेकर आया वो उस दिन नाकामी और नामुरादी का सामना करेगा। मेरे भाइयों, इस नाकामी को मुफस्सिरीन ने दो हिस्सों में तकसीम किया, एक नाकामी हमेशा हमेशा की नाकामी जिसका अल्लाह ने इस आयत में ज़िक्र किया, इन्ना अल्लाह ला यग़फ़िरु अन युशरक बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिक लिमन यशा, अल्लाह शिर्क को कभी मुआफ़ नहीं करेगा और शिर्क के अलावा जो गुनाह है जिसके लिए चाहेगा मुआफ़ फरमा देगा। तो ये अबदी नाकामी है, ये उनके लिए है जो अल्लाह के साथ शिर्क करते हैं, जो अल्लाह का दिया खा के, उसका दिया पहन के, वो जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आयात को हर रोज़ देखते हैं, जब सुबह उठते हैं सूरज को तुलू होता देखते हैं, शाम करते हैं इस अजीम शान सूरज को गुरूब होता देखते हैं मगर अल्लाह को नहीं पहचानते, एक अल्लाह पर ईमान नहीं रखते, अल्लाह के अलावा औरों को मुश्किल कुशा, हाजत रवा, दाता दस्तगीर, औलादें देने वाला, बिगड़ियाँ बनाने वाला, कानून साजी करने वाला समझते हैं। कोई अल्लाह का बेटा करार देता है, कोई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के वजूद का ही इनकार करता है, कोई अल्लाह की शरीयत का मजाक उड़ाता है, कोई उसके भेजे हुए रसूलों का इस्तेहज़ा और ठठा करता है, तो ये लोग हमेशा हमेशा के लिए उस दिन नाकाम हो जाएंगे। इनका ठिकाना आग है जिससे इनसे को कभी नहीं निकलना। और दूसरी नाकामी वो उनके लिए है जो ईमान तो रखते थे मगर कबीरा गुनाहों को दुनिया में करते रहे, उनके लिए दो अमर हैं कि अल्लाह की मशीयत के ऊपर उनका मामला मुअल्लक है, अल्लाह चाहे तो उनको मुआफ़ कर दे और चाहे तो उनको फिर अजाब देकर फिर जन्नत अता फरमाए। तो दुनिया के अंदर जुल्म की भी दो किस्में हैं, एक वो जिसे लुकमान अलैहिस्सलाम ने बयान किया, इन्ना शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, कि शिर्क वो सबसे बड़ा जुल्म है, बड़ा अजीम जुल्म है, वो ऐसा जुल्म है कि उसकी मुआफ़ी नहीं। हाँ, दुनिया में अल्लाह से मुआफ़ी मांग ली, ज़िंदगी में मुआफ़ी मांग ली तो वो मुआफ़ हो जाएगा मगर आखरत में उसकी कोई मुआफ़ी नहीं। और दूसरा जुल्म, शिर्क के अलावा जितने गुनाह हैं ये भी जुल्म है, ये भी जुल्म है, और इनके भी आखरत में और मौत की सख्तियों में और बरज़ख़ की ज़िंदगी में और कब्र की वहशतों में इस जुल्म का भी इंसान को हिसाब चुकाना है। देखो, कब्र का अजाब बरहक है, और ये किन के लिए है? काफ़रों के लिए तो है ही है, ये उनके लिए भी है जो कबीरा गुनाह करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो कब्रों के पास से गुज़रे और फरमाया इन दोनों को अजाब हो रहा है, और फिर कहा कि ये किसी बड़ी बात पे अजाब नहीं हो रहा, मतलब तुम इसको बड़ी बात नहीं समझते। फिर फरमाया हाँ, क्यों नहीं, ये बहुत बड़ी बात है। इनमें से एक गीबत करता था, चुगली करता था, दूसरा पेशाब के छींटों से नहीं बचता था। तो मेरे भाइयों, कब्र में अजाब होता है, मौत की सख्तियाँ होती हैं, फिर हशर के मैदान की सख्तियाँ हैं, वो इंसान के गुनाहों के बकदर हैं। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कोई उस दिन
अपने पसीने में गर्क होगा, किसी का पसीना उसके कदमों को डूबा हुआ डुबाए हुए होगा, किसी का घुटने तक, किसी का कंधों तक, और कोई पूरा का पूरा ही उसके अंदर गर्क होगा। वो आखरत का दिन जब रब्बे जब्बार ऐलान फरमाएगा, लिमनिल मुल्कुल यौम, आज किसकी बादशाहत है, कोई जवाब देने वाला ना होगा। वो अकेला फरमाएगा, लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, अकेले अल्लाह वाहिद कहार की हुकूमत है। ऐनल जब्बारून, दुनिया के जब्बार कहाँ गए, दुनिया के जालिम कहाँ गए। ऐनल मुतकब्बिरून, दुनिया के मुतकब्बिर कहाँ गए। अना रब्बुकुमुल आला कहने वाले कहाँ गए, अपनी खुदाई का डंका बजाने वाले कहाँ गए, अपने आप को सजदे करवाने वाले कहाँ गए, अपने दस्तूर और कानून को दुनिया के अंदर नाफिज करने वाले कहाँ गए, जो अल्लाह के कानून से एराज किए हुए थे, कहाँ होंगे। मगर उस दिन कोई जवाब देने वाला कोई ना होगा। मजाल है कि कोई उसके सामने उस दिन बोल पाए। वखशअतिल अस्वातु लिर्रहमान, उस दिन आवाज़ें दब जाएंगी रहमान के सामने, किसी को इजाज़त ना होगी कि वो बोले सिवाय उसके जिसको अल्लाह इजाज़त देगा। मेरे भाइयों, ये दुनिया की ज़िंदगी में हमें अल्लाह ने बड़ा करम किया, आखरत के उन मनाजिर को हमारे सामने बयान कर दिया, और उस ज़ात की ज़बान से बयान किया जिसको हम जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम नामी से जानते हैं, जो कि सादिक व अमीन है, जिनके सादिक होने की गवाही उनके दुश्मनों ने दी। तो मेरे भाइयों, खुशनसीबी होगी कि हम अपनी आने वाली ज़िंदगी के उन लम्हों की तैयारी करें। और दुनिया में भी अल्लाह ने दिखाया, दुनिया में बड़े बड़े फिरौन आए, बड़े बड़े नमरूद और उन जैसे बादशाह गुजरे, बड़ी ताकतवर कौमें गुजरी, जिन्होंने कहा मन अशद्दु मिन्ना कुव्वा, हमसे बढ़कर ताकतवर कौन होगा, हमसे बढ़कर टेक्नोलॉजी का मालिक कौन होगा, हमसे बढ़कर हुक्म चलाने वाला कौन होगा। अल्लाह फरमाता है, अवलम यरौ अन्नल्लाहल्लज़ी खलक़हुम हुवा अशद्दु मिन्हुम कुव्वा, देखते नहीं जिसने उसको उनको पैदा किया वो उनसे ज़्यादा ताकतवर है। फिर उसने क्या किया, किसी को ज़मीन में धंसा दिया, किसी को कड़क ने आ पकड़ा, किसी को हवाओं के ज़रिए तबाह बर्बाद कर दिया, कोई पानी में गर्क हुआ, कोई ज़मीन में धंसाया गया, कोई आसमान पे ले जाकर ज़मीन पे उल्टाया गया और पत्थरों की बारिशें करके तबाह कर दिया गया। अल्लाह ताला ने इनको हलाक करने के बाद सूरह अल-हाक़्क़ा में फ़रमाया, फ़हल तरा लहुम मिन बाक़िया, ए इंसानों, तुम्हें कोई इनमें से कोई बाकी नज़र आता है। कहाँ गया फिरौन, कहाँ गई उसका लश्कर, कहाँ गया नमरूद, कहाँ गया उसका लश्कर, कहाँ है कौम आद व समूद, कहाँ है कौम सालेह और कौम शुएब, कहाँ है ज़मीन पे बड़ी हुकूमतें करने वाले, ज़मीन पे डंका बजाने वाले, खुदाई के दावे करने वाले। अब उनका नामो निशान भी मिट गया, उनके खंडरात हैं जिनको तुम देखते हो और पहचानते हो कि कभी ये यहाँ रहा करते थे। मगर अल्लाह की खुदाई, अल्लाह की हुकूमत, अल्लाह की अज़मत, उसकी बादशाहत हर हर लम्हा तुम्हारे सामने कायम और दायम है। ये चमकता दमकता सूरज उसकी अज़मतों का ऐलान है, ये रात के अंधेरे उसकी अज़मतों का ऐलान है, ये बरसती बारिशें उसकी अज़मतों का ऐलान है, ये कड़कती बिजलियाँ उसकी किबरियाई का ऐलान है। युसब्बिहुर रअदु बिहम्दी वल मलाइकतु मिन खीफती फयुरसिलु सवाइक अला मन यशाउ मिन इबादी वहुम युजादिलूना फिल्लाह वहुवा शदीदुल मिहाल। फरमाया, ये तुम कड़कती बिजलियों को देखते हो, ये अल्लाह की तस्बीह बयान करती हैं, हम्द बयान करती हैं, फरिश्ते उसके खौफ से लरजते हैं। वो अपनी इन बिजलियों को जिन पर चाहता है गिरा देता है, उन्हें कोई बचाने वाला नहीं होता। ये जालिम अल्लाह के बारे में झगड़ा करते हैं, वहुम युजादिलून फिल्लाह वहुवा शदीदुल मिहाल, उसकी पकड़ बड़ी सख्त है। इंसान गौर नहीं करता, पानी की बूंद से वजूद पाने वाला, पानी की हकीर बूंद से जिसको कपड़ों पर लग जाए तो इंसान फौरन धो देता है, उस बूंद से वजूद पाने वाला ये इंसान ये कहता है कि इस कायनात में कोई खुदा नहीं, कभी कहता है उसका दीन हमारे लिए कोई हैसियत नहीं रखता, कभी कहता है कि उसके नाजिल करदा कवानीन हमारे लिए कोई अहमियत नहीं रखते।
कभी औरत मार्च के नाम पे, कभी फेमिनिज्म के नाम पे, कभी सेकुलरिज्म के नाम पे अल्लाह रब्बुल इज्जत की बगावत की जाती है, अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ कुफ्र किया जाता है, और कहीं पर अल्लाह की इबादत में औरों को शरीक ठहरा कर अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ कुफ्र किया जाता है। मेरे भाइयों, अल्लाह के साथ कुफ्र वो चीज़ है जिस पर रब गज़बनाक होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह फरमाता है, यश्तिमुनी इब्नु आदम, आदम का बेटा मुझे गालियां देता है, पैदा मैंने किया और कहता है मेरी औलाद है, मेरे साथ शिर्क करता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस पर इतना गज़बनाक होता है, इतना गज़बनाक होता है। सूरह मरियम में फरमाया, तकादुस समावातु वल अर्द यतफत्तरन मिन وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا, करीब है कि आसमान फट के टुकड़े टुकड़े हो जाए, जमीन फटे और शक हो जाए, और पहाड़ गिर पड़े कि इन जालिमों ने अल्लाह का बेटा करार दे दिया, अल्लाह का औलाद, अल्लाह के लिए औलाद करार दे दी। अल्लाह की कोई औलाद नहीं। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। मेरे भाइयों, अल्लाह की अजमत को पहचानो। इस दुनिया की ज़िंदगी में अगर हमें अल्लाह की तौहीद पर ईमान नसीब हो जाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तआरुफ और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत मिल जाए, इससे बढ़कर क्या खुश नसीबी है, क्या खुश नसीबी है। एक तरफ आखरत में वो जलते, वो कटते, वो रोते चीखते इंसान होंगे, तो दूसरी तरफ उसी आखरत में अल्लाह के साए के नीचे मज़े करते वो मोमिन होंगे जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत करते रहे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने झुकते रहे, अपनी गुनाहों पर उससे मुआफ़ियाँ मांगते रहे, उसकी वहदानियत पर मरते दम तक ईमान रखते रहे। वो उसके सायों के नीचे होंगे, उसकी जन्नतों में दाखिल किए जाएंगे, उसका दीदार करेंगे। अल्लाह अकबर। अल्लाह के दीदार से ज़्यादा जब जन्नत वाले अल्लाह का दीदार करेंगे, इससे बढ़कर उनके लिए कोई नेमत नहीं होगी, इससे बढ़कर उनके लिए कोई अल्लाह का इनाम नहीं होगा कि जिस रब को सजदे करते रहे, जिसको पांच वक्त मस्जिदों में आके जिसके सामने रुकू किया, सजदे किए, जिसके लिए रोज़े रखे, जिसके लिए कुर्बानियाँ दी, जिसके लिए मोहब्बतें की, जिसके लिए दुश्मनी की। कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, जिसके लिए जिए और जिसके लिए मर गए, उसे देखा नहीं मगर उस पर ईमान लाए, युक्मिनून बिल गैब, उसे देखा नहीं मगर मरते दम तक उस पर ईमान रखा कि वो है और वो अकेला है और वो मेरा वली और मददगार है। अल्लाहु मौलाना वला मौला लकुम, वो हमारा मौला है, वो हमारा मददगार है, वो मुझे दुनिया की ज़िंदगी में मेरा साथी है, वो आखरत में भी मेरा साथी है, उस पर ईमान रखा। जब दुनिया की तहजीबें, जब दुनिया की टेक्नोलॉजी, जब दुनिया के फिरौन, जब दुनिया के ताकतवर इंसानों को डरा रहे थे, मुसलमानों को दुनिया के अंदर मार रहे थे और कह रहे थे इस्लाम का मुस्तकबिल ख़त्म हो चुका, इस्लाम अब कभी नहीं आएगा, अब कभी ज़मीन पर अल्लाह का हुक्म नाफिज नहीं होगा, ये कुरान अब हमेशा मस्जिदों में बंद रहेगा, उस वक़्त ये मोमिन यकीन रखता था कि मेरा रब बड़ा ही ताकतवर है, बड़ा ही अजीम है, उसका हुक्म है और उसका कहना है, हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिलहुदा वदीनिल हक लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिह, उसने ये दीन भेजा ही इसलिए कि इस ज़मीन पर गालिब आए, ये ज़मीन पर गालिब आकर रहेगा, इस ज़मीन पर अल्लाह का हुक्म और अल्लाह का निज़ाम कायम होकर रहेगा, कुफ्र और शिर्क को मिट कर रहना है, इस्लाम को गालिब आकर रहना है, अहले कुफ्र को जलील और रुस्वा होकर रहना है। ये ईमान अपने दिल के अंदर मजबूती से रखा, अल्लाह के रास्ते में कोशिश करते रहे, जद्दोजहद करते रहे, अपनी औलादों को अल्लाह की, अल्लाह के दीन के मराकज़ से जोड़े रखा, मसाजिद को आबाद किया, मदारिस को आबाद किया, अल्लाह के रास्ते में दावत के काम को खड़ा किया, अपनी बीवी बच्चों को, अपने घरों को, अपने मुआशरों को, अपनी यूनिवर्सिटीज़ को, अपनी रियासतों को और सारी ज़मीन को अल्लाह का ताबेदार करने की कोशिश करते रहे।
अब ये क़यामत के दिन अल्लाह का दीदार करेंगे, अल्लाह का दीदार करेंगे। वो अल्लाह कि जिसकी रहमत से सांस सांस चल रही है, दिल धड़क रहा है, पलकें झपक रही हैं, कदम उठते हैं तो उसकी रहमत से, हाथ पकड़ते हैं तो उसकी रहमत से सांस चलती है, तो उसकी आता से कि दिल धड़कता है तो उसके इज़्ज़त और हुक्म से उस अल्लाह का दीदार करेंगे। मेरे भाइयों, अगर हम ईमान ले आएं और अल्लाह के साथ मोहब्बत कर लें, अल्लाह से ताल्लुक कायम कर लें, तो यकीन माने हम बड़े ही अफजल और बड़े ही आला लोग हैं। हमारा मुस्तकबिल, वो मुस्तकबिल जिसमें डिग्रियां नहीं, वो मुस्तकबिल जिसमें माल और ज़र नहीं, वो मुस्तकबिल जिसमें सारे दुनिया के हर रिश्ते ने हमें छोड़ देना है, हर माल और मता ने वापस आ जाना है, वो मुस्तकबिल बड़ा रोशन है। उस मुस्तकबिल में हमें फरिश्तों का साथ मिलेगा, अल्लाह की रहमतें मिलेंगी, जन्नत के दरवाज़े खुलेंगे और फिर आखिरकार अल्लाह की जन्नत में दाखिल कर दिए जाएंगे। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ होगा, सहाबा से मुलाकात होगी, हमेशा हमेशा की जन्नत, दूध की बहती नहरें, शराब की बहती नहरें, शहद की बहती नहरें, अल्लाह की बनाई हुई वो हूरें जिनके हुस्न और जमाल से अहादीस नबवियां भरी हुई हैं। तो मेरे भाइयों, फिर सबसे बढ़कर वहाँ हमेशा रहना है, कभी निकाला नहीं जाना, कभी नाराज़गी नहीं। मौत को लाया जाएगा, मौत को ज़िबह कर दिया जाएगा, अब इसके बाद कोई मौत को मौत आ गई, अब किसी को मौत नहीं। जन्नती हमेशा जन्नत में, जहन्नमी हमेशा जहन्नम में। लेकिन इसके लिए क्या करना होगा? अल्लाह के लिए खड़ा होना होगा। वो मिशन जो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसको बयान फरमाया, जिस पर खड़े हुए, उस मिशन के ऊपर काम करना होगा। लोगों को दावत देनी होगी, लोगों को बताना होगा, दुनिया को बताना होगा, قولوا لا إله إلا الله تفلحوا تملكوا العرب والعجم। ए लोगों, अल्लाह पर ईमान लाओ, उसकी अजमतों को जानो, उसकी कुव्वतों ताकतों को जानो और उसी अकेले की इबादत करो, उसी को सजदा करो। तुम्हारी झोलियाँ उठें तो उसके सामने, तुम्हारे आंसू बहें तो उस अल्लाह के खातिर, तुम मांगो तो उस अल्लाह अकेले से, तुम्हारी पुकार लगे, तुम्हें मुश्किल में किसी को पुकारना है तो एक अल्लाह से मदद मांगो, एक अल्लाह को पुकारो, एक अल्लाह के सामने झुक जाओ। तुमने गुनाहों पे मुआफ़ी मांगनी है तो अल्लाह से मांगो, वो तुम्हें पैगाम दे रहा है, قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا। اے मेरे वो बंदो जो अपनी जानों पे जुल्म कर बैठे हो, जो तन्हाई में जो छुप छुप के गुनाह कर बैठे हो या जाहिर गुनाह कर बैठे हो, मेरी रहमत से ना उम्मीद न होना, मुझसे मुआफ़ी मांगो, अल्लाह तुम्हारे सारे गुनाहों को मुआफ़ कर देगा। कहीं वो फरमाता है, मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम व कानल्लाहु शाकिरन अलीमा। अल्लाह तुम्हें अज़ाब देकर क्या करेगा? वो तो तुम्हारे शुक्र करने पर तुम्हारा कदरदान है और वो जानता है कि कौन शुक्र कर रहा है और कौन दिखावा कर रहा है। या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम। ए मेरे बंदे, ए इंसान, तुझे तेरे करीम रब से किसने गाफिल कर दिया? वो हर रात को आसमान दुनिया पे नुज़ूल फरमाता है जैसे उसकी अजमत के लायक है, अपने हाथों को फैलाता है और इंसानों को पुकारता है, है कोई मुआफ़ी मांगने वाला, है कोई रिज़्क मांगने वाला, है कोई बख्शिश मांगने वाला, उसे अता कर दूँ। वो अल्लाह है जो शहरक से भी ज़्यादा करीब है, जो माओ से ज़्यादा मेहरबान है, जो तौबा पे मुआफ़ करता है, जो झुकने पर अता करता है। एक हाथ चल कर आओ, वो एक बाजू चल कर आता है, तुम चल कर आओ, वो दौड़ कर आता है। वो अल्लाह है मेरे भाइयों, वो हमारा रब है, हम उसके बंदे हैं, हम उसके बंदे हैं। وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ। और उसकी इबादत का सबब कोई जुल्म नहीं कि उसने आर्डर कर दिया, नहीं, उसने दो वजह बताई, और भी बेशुमार वजूहात होंगी। इन दो बातों को साहिब यासीन ने बयान किया, وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي, मैं उस अल्लाह की इबादत क्यों ना करूँ, उस अकेले की वहदानियत पर ईमान क्यों ना लाऊँ कि उसने मुझे पैदा किया और उसकी तरफ मैंने लौट कर जाना है। तो दुनिया में है कोई जो कह सके कि हमने पैदा किया है?
दुनिया का कोई पीर, दुनिया का कोई वली, दुनिया का कोई निज़ाम, दुनिया की कोई टेक्नोलॉजी कह सके हम इंसानों को पैदा करते हैं, हम इंसानों को वजूद बख्शते हैं, हम इंसानों की जिंदगियां तय करते हैं और फिर इलैही तुरजाउन, है कोई दुनिया की ताकत जिसकी इंसान इबादत करे जो ये कह सके कि लोगों को मरने के बाद हमारे पास आना है। अल्लाह है, अल्लाह है जिसने पैदा किया, जिसकी तरफ लौट कर जाना है। मेरे भाइयों, इस दुनिया की इन चलती सांसों में, इन धड़कते दिलों में, इन झपकती पलकों में अल्लाह से तौबा कर लो, अल्लाह से अपने ताल्लुक़ को जोड़ लो, अल्लाह से मुआफ़ी मांगो, अल्लाह के सामने झुक जाओ और इस माशरे में कुफ्र और शिर्क के सामने बांधो, कुफ्र और शिर्क की यलगार के सामने, इल्हाद की यलगार के सामने, फेमिनिज्म की यलगार के सामने अपने आप को और अपनी नस्लों को बचाने के लिए बंद बांधो। उन तालीमी इदारों को तलाश करो जहाँ पर दीन की तरबियत हो, उन मसाजिद को तलाश करो जहाँ आपकी औलादों को काल अल्लाह और काल रसूल की आवाज़ों से मुनव्वर किया जाए, ताकि जब हम दुनिया से जाएँ हमारी औलादें हमारे पीछे सवाब भेजने वाली हों, अल्लाह की वहदानियत के मिशन रिसालत को कायम करने वाली हों, इस पर जारी रहने वाले हों, ना कि जानवर हों जिनका अल्लाह ने कुरान में जिक्र किया उलाइका कल अनआम बल हुम अदल, के दुनिया में जानवर बल्कि जानवरों से भी बदतर हैं, जो खुदा का खा के, खुदा का दिया पहन के, उसका दिया पी के उसको नहीं पहचानते और आखरत में फिर अनजान जहन्नम हो। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमारे सीनों को अपनी मोहब्बत के नूर से भर दे, हमारे सीनों को अपने जनाब नबी करीम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के नूर से भर दे, इसी पर ज़िंदा रखे, इसी पर मौत दे। आमीन या रब्बल आलमीन।